गोविंदा के हाथ से उन्हीं की पिस्टल गिर गई। पिस्टल से गोली निकली और गोविंदा के पैर में लग गई। पुलिस के मुताबिक उस पिस्टल के लॉक का एक छोटा सा हिस्सा टूटा हुआ था। फिलहाल गोविंदा के पैर से गोली निकाल दी गई है। गोली की तस्वीर भी हॉस्पिटल से सामने आई है। गोविंदा अपनी पैकिंग कर रहे थे। 6 बजे की कोलकाता के लिए फ्लाइट पकड़नी थी। इसी दौरान वो अपनी पिस्टल को केस में रख रहे थे, तभी उनके हाथ से वो पिस्टल छूट गई और उसमें से एक गोली मिस फायर हो गई, जो गोविंदा के पैर से निकाली गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक गोविंदा के पैर के अंगूठे में ये गोली लगी है। इनकी वाइफ सुनीता कोलकाता से उनके पास पहुंचने के लिए निकल चुकी है।